الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين گزشتہ اتوار کی تفسیر میں جنگ بدر کا واقعہ ہم نے بیان کیا تھا، کچھ باتیں بیان کی تھیں اور کچھ باتیں ابھی باقی ہیں، اور چونکہ 10 محرم کی تاریخ گزری ہے، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کربلا کا ہم نے ذکر کیا جمعہ کے خطبات میں بھی اور بیانات میں بھی آپ نے سنا، اور ہمارے یہ ہر ہفتے کی ایک یعنی کہ مجلس ہے، تو خیال یہ کیا کہ اس میں بھی ایک درس ہو جانا چاہیے شہداء کربلا کے تعلق سے، کچھ باتیں جو ہے شہیدان کربلا کے تعلق سے ہم بیان کر دیں. دیکھیں جنگ بدر میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دونوں میں مناسبت، جنگ بدر اور میدان کربلا، جنگ بدر میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جنگ سے پہلے اگلی رات اپنے صحابہ اکرام سے مشورہ لیا، اگلی شام مشورہ لیا. کیا مشورہ لیا؟ مشورہ یہ کہ اے میرے صحابہ بتاؤ کیا کرنا ہے، جنگ کرو گے یا نہیں کرو گے، مشورہ جنگ کرو گے یا نہیں کرو گے. ابو بکر صدیق کھڑے ہوئے، آپ نے بیان کیا، تقریر کی اور زوردار تقریر کی، بیان کیا کہ ہم اپنی جانیں قربان کر دیں گے یا رسول اللہ، ہماری جانیں آپ کے لیے حاضر. اس کے بعد حضرت عمر فاروق کھڑے ہوئے، آپ نے بھی زوردار تقریر کی. حضرت مقداد ابن عمرو یہ کھڑے ہوئے، جنہیں مقداد ابن اسود کہا جاتا ہے، انہوں نے بھی شاندار تقریر کی اور عرض کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اگر آپ حکم دیں، ہم وہ نہیں ہیں قوم موسیٰ کی طرح کہ جنہوں نے کہا تھا حضرت موسیٰ سے اذهب انت وربک فقاتلا، اے موسیٰ آپ جائیے، آپ کا رب جائیے اور دونوں جنگ کیجیے. میں نے بیان کیا تھا شاید آپ دونوں جا کر لڑیے، ہم تو یہاں بیٹھے ہیں، انا نحن قائدون، ہم یہاں بیٹھے ہیں، آپ جائیے اور آپ کا رب جا کر جنگ کیجیے. حضرت مقداد نے کہا کہ ہم ایسے لوگ نہیں ہیں جو اس طرح کا جواب دیں، بلکہ ہم تو اپنی جان قربان کریں گے. اب یہ تینوں کے تین جو ہیں مہاجرین میں تھے، سرکار چاہتے تھے کہ انصار میں سے بھی آئیں، تو انصار نے بھی کھڑے ہو کر جو ہے سب سے پہلے حضرت صادق بن معاذ، پھر حضرت صادق بن ابی، حضرت اسید بن حضیر، ان لوگوں نے بھی کھڑے ہو کر انصار کے جو سردار تھے انہوں نے کہا کہ رسول اللہ ہم اپنی جانیں آپ پر قربان کریں گے، ہم آپ کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے، آپ ہمیں جہاں لے جائیں گے ہم جانے کے لیے تیار ہیں. یہی سنت امام عالی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے میدان کربلا میں ادا فرمائی، سرکار کی یہی سنت. ایسی کچھ سنتیں ایسی ہوتی ہیں جو ہر ایک کے بس میں نہیں ہوتی، کچھ سنتیں ایسی ہوتی ہیں جو ہر ایک کے بس میں نہیں ہوتی، یہ ایک ایسی سنت تھی. ابھی اگر آپ پر ایسا وقت آ جائے نا تو آپ اپنے دوستوں اور ساتھیوں سے کیا کہیں گے؟ بھائی چھوڑ کر جانا نہیں ہے، ساتھ دینا ہے، ہاں کھڑے رہنا، یہ ہمارا حال ہوگا. لیکن پھر یہ اللہ کے رسول کی سنت پر عمل کرتے ہیں امام عالی مقام، اگلے یعنی کہ 9ویں کی شب میں، شام میں امام حسین اپنے رفقا کی میٹنگ کرتے ہیں مشورے کے لیے، بولو کیا کرنا ہے. اب امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں ایک پیشکش، ایک آفر رکھتے ہیں کہ یہ جتنے بھی یہ 22,000 کا لشکر ہیں جو جنگ کرنے آیا ہے نا، ان 22,000 کو صرف ایک آدمی کی ضرورت ہے، وہ ہے حسین ابن علی. اگر یہ مجھے حاصل کر لیں گے، مجھے قتل کر لیں گے تو پھر کسی کو ہاتھ بھی نہیں لگائیں گے. بس سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ امام حسین ہی کیوں، باقی یہ سب کیوں نہیں؟ اس لیے کہ جو موسٹ امپورٹینٹ جو یعنی پرسنالٹی ہے وہ امام حسین ہے. اگر یہ بیعت کرے تو دنیا بیعت کر لے، یہ نہ کرے تو دنیا نہ کرے، سوال یہاں پر کھڑا ہو جاتا ہے. اگر دنیا یعنی یہ بیعت کر لیں گے تو دنیا مان جائے گی کہ بھائی یزید کو امیر المومنین مان لو، کوئی مسئلہ نہیں، حسین نے مانا ہے. اور اگر یہ بیعت نہیں کرتے اور یہ امیر المومنین نہیں مانتے تو دنیا نہیں مانے گی، دنیا کہے گی حسین نے بھی تو نہیں مانا، ہم بھی نہیں مانیں گے. تو ان پر سارا ڈپینڈ ہے، اس لیے ان کا ماننا ضروری، اگر یہ مانے تو ٹھیک، باقیوں کا کوئی لینا دینا نہیں. اگر دوسرے مانتے ہیں یا نہیں مانتے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن یعنی یہاں جو 72 ہیں امام حسین کے ساتھ، ان میں حسین کو چھوڑ کر باقی کوئی مانے نہ مانے کوئی فرق نہیں پڑتا، اگر حسین مان لیں گے تو 72 کا کوئی نام نہیں، تو
बेहतर को मानना ही है, जो बेहतर उनके हाथ से नीचे हैं वो सब भी मान जाएंगे, और सिर्फ बेहतर नहीं, फिर मक्का भी, अहले मक्का भी मान जाएंगे, अहले मदीना भी मान जाएंगे, जो अब तक ना ना कर रहे हैं वो भी हाँ में आ जाएंगे कि भाई इमाम हुसैन ने मान लिया तो हमको मानने में क्या जाता है। तो इस वजह से जो है इमाम हुसैन ने फरमाया कि मुझे कत्ल करेंगे तो फिर किसी को हाथ भी नहीं लगाएंगे, तो आप लोग जाना चाहें जा सकते हैं, आप लोग जाना चाहें जा सकते हैं, मेरी तरफ से इजाज़त, फुल इजाज़त, आप जाएं, किसी को भी मैदान करबला में अपनी जान कुर्बान करने की ज़रूरत नहीं है, आप जा सकते हैं। अब हज़रत मुस्लिम इब्न अकील की औलाद है वो खड़ी हुई, हज़रत मुस्लिम इब्न अकील के औलाद हैं और उनके भाई वो खड़े हुए, इमाम हम जो है आपको छोड़ कर नहीं जाएंगे, हम तो अपने भाई का और उनके औलादों ने कहा हम अपने वालिद का इंतकाम लेकर रहेंगे। हज़रत अली की औलादें खड़ी हुई, इमाम हुसैन अगर आप ही अगर ना रहें तो फिर आपके बाद जीने में मज़ा ही क्या है, हाँ जो कुछ है वो आप हैं, आपको छोड़ कर हम नहीं जाएंगे। अब उसके बाद इमाम आले मकाम इमाम हुसैन के बच्चे भी हैं, जब दूसरे नहीं जाते तो इमाम हुसैन की औलाद थोड़ी ना छोड़ कर जाने वाली है, सीधी सी बात है, न अली अकबर छोड़ेंगे, न इमाम ज़ैनुल आबिदीन छोड़ेंगे, न घर की औरतें छोड़ने वाली, कोई नहीं। तो हर एक ने कहा कि हम तो आपके साथ रहेंगे, इमाम हसन के बेटे हज़रत इमाम कासिम भी हैं। बहरहाल अब इमाम हुसैन और बाकी सब रफ़का हैं जो दोस्त अहबाब, वो तो जा सकते, घर वाले नहीं छोड़ रहे हैं, लेकिन जो रास्तों में मिल गए हैं जो इधर उधर के वो तो जा सकते थे। इमाम हुसैन ने फरमाया कि भाई हो सकता है कि किसी को, यानी सब बैठे हैं वैसे के वैसे, भाई हमको नहीं जाना, हर कोई मना कर रहा है हमको नहीं जाना, इमाम हुसैन ने फरमाया हो सकता है भाई शर्म आ रही हो, भाई लोग क्या कहेंगे, हुसैन को छोड़ दिया तो लोग क्या कहेंगे। तो कहा कि एक काम करते हैं, यानी बाज़ रिवाज़ों में आता है इमाम हुसैन ने कहा भाई एक काम करते हैं, मशालें जो रोशन है, आग रोशन है उसको बुझा दो थोड़ी देर के लिए, जिसको जाना हो वो चला जाए अंधेरे में, किसी को कुछ, और कोई किसी से पूछे भी नहीं, कोई किसी से कहे भी नहीं कौन गया कौन नहीं गया, कोई कुछ नहीं, कहते हैं थोड़ी देर के लिए बुझा दी गई मशालें, फिर रोशन की गई, जितने जैसे थे वैसे के वैसे ही बैठे थे, एक भी नहीं गया था। इमाम हुसैन ने फरमाया चलो एक और काम कर सकते हैं, अगर ये है कि भाई चले गए तो कहेंगे लोग यार हुसैन को छोड़कर तुम आ गए, मेरे घर के बच्चे ले जाओ, एक एक बच्चा ले जाओ, कह रहे इमाम हुसैन ने हमको तो बच्चा लेकर मदीना भेजा था कि इसे घर सलामत पहुँचा देना, बहाना मिल जाएगा, इमाम हुसैन के काम से आए थे, हुसैन को छोड़ा नहीं था तो बहाना मिल जाएगा, लेकिन फिर भी कोई राजी नहीं, हम छोड़ कर जाने वाले। तो फिर अब जो है तय ये हुआ कि भाई जंग करनी है, हम अपनी जान आप पर कुर्बान करेंगे, हम आपको छोड़कर नहीं जाने वाले। तो अब ये खैमे हुसैन में ये रात जो है ना वो इबादतों में गुजरी है, इमाम हुसैन के खैमे इबादत, कुरान की तिलावत और नमाजें, तौबा और इस्तिग़फ़ार, पूरी रात यही काम होता रहा। कुछ लोगों ने खैमे के पीछे खंदक खोदने का काम किया, गड्ढा खोदने का, उसके अलावा सारे लोग नमाजों में इबादतों में मसरूफ़ हैं। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो है उन्हें इबादत का बड़ा ज़ौक़ व शौक़ था, पूरी ज़िंदगी आपने नमाजों की नवाफिल भी कसरत की, यानी कि निशा की, यानी कि फ़र्ज़ पढ़ लेते तो पूरी रात क़याम में गुजारते थे, पूरी रात नवाफिल पढ़ा करते थे, है ना, और आप यानी कि आपके दुआओं में भी या आप जब खाने काबा पहुँचे हैं हज के लिए पहुँचते 25 हज पैदल चल कर किए हैं इमाम हसन ने भी इमाम हुसैन ने भी पैदल, ये नहीं कि चूँकि कुछ नहीं था गरीब थे इसलिए नहीं, अल्लाह ने माल बहुत दिया लेकिन भाई वो लोगों पर लुटा रहे हैं जो तो सखावत के दरिया बहा रहे हैं, तो लोगों पर बहाया जा रहा है, खर्च किया जा रहा है, लेकिन खुद जो है फ़ख्र फाका में ज़िंदगी गुजारते, पैदल हज किए 25 हज किए इमाम हुसैन ने, और जब खाने काबा पर पहुँचते तो फिर रात भर खाने काबा के करीब दुआओं में मसरूफ़ रहते, रो रो कर गिड़गिड़ा कर दुआएँ करते, और क्या दुआ करते, अल्लाह तेरी यानी रुए ज़मीन में मुझसे बड़ा गुनहगार कोई नहीं होगा, मुझसे बड़ा सियाहकार कोई नहीं होगा, है ना, मेरे जैसा बदआमाल कोई नहीं होगा, अल्लाह अगर तू माफ़ नहीं करेगा तो कौन माफ़ करेगा, अल्लाह अपने इस गुनहगार बदकार बंदे को माफ़ कर दे। इमाम हुसैन है, कोई गुनाह हुआ ही नहीं, कभी कोई गुनाह किया ही नहीं, गुनाह किया नहीं है, लेकिन तौबा यूं करते हैं, अल्लाह तेरा सबसे बड़ा गुनहगार बंदा है ना। तो कहने की बात यह है कि दुआओं में भी बड़ी मशक्क़त उठाते हैं, खूब दुआएं करते हैं, रो रो कर दुआएं करते हैं, इबादत का भी बड़ा सबको शौक है। बयान किया जाता है कि एक शख्स बयान करते हैं कि मैंने जब भी इमाम हुसैन से दिन में मुलाकात की
तो देखा कि वो रोजे से हैं। जब भी दिन में मुलाकात की, कभी ऐसा नहीं हुआ कि वो उनका रोजा ना हो, हमेशा रोजे से होते। तो साइमुल दहर थे, हमेशा रोजा रखने वाले, और कायमुल लैल थे, हमेशा रातों में इबादत करने वाले। कभी भी आपने इबादतों को छोड़ा नहीं। फर्ज तो अलग बात है, फर्ज को तो छोड़ना ही नहीं, लेकिन आप तो नवाफिल की इतनी कसरत किया करते थे कि कायमुल लैल थे, रात में रात रात भर इबादतों में गुजार देते, कुरान पाक की तिलावत में आपके जो है औकात गुजरा करते थे। तो हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु इबादत का बड़ा शौक़ व शौक था, आपको बड़ी मोहब्बत थी इबादतों से। इस वजह से आज की रात, अब समझ कर चल रहे हैं आखिरी रात है, अब ये सजदा फिर करने को मिले ना मिले, अब ये इबादतें नमाजें फिर करने मिले ना मिले, आखिरी रात है, तो दिल खोल कर और जी भर कर इबादतें की है और पूरी रात इबादतों में गुजारी। उसके बाद सुबह फजर की नमाज अदा फरमाई, उसके बाद जंग की इब्तिदा हुई। मैंने जुमा में हालांकि सब कुछ बयान किया था, लेकिन एक यानी कि दोबारा मैं फिर से उससे थोड़ा सा मुख्तसर में बयान कर लेता हूँ। अब फजर की नमाज के बाद जो है ना जंग की इब्तिदा हुई है, तो इमाम आले मकाम इमाम हुसैन घोड़ा दौड़ाते हुए गए यज़ीदियों के सामने। जाने के बाद उनके सामने जोरदार तकरीर फरमाई, खिताब फरमाया, और खिताब में यह है कूफियों सुनो, पहली बात तो ये कि मैं खुद से आया नहीं, मुझे तो तुमने बुलाया, तुमने मुझे दावत दी, तुम्हारी दावत पर मैं आया, और उस पर ये खतूत ये खत जो है लिखे हुए तुमने वो मौजूद हैं, गवाह हैं। उन्होंने कहा कि भाई हमको कुछ पता नहीं कि किसने खत लिखे किसने नहीं लिखे, हमने आपको नहीं बुलाया, आप खुद से आए। तो इमाम आले मकाम इमाम हुसैन ने फरमाया कि ठीक है, फिर मैंने तीन बातें पेश की वो कबूल करो, अमर इब्ने साद ही से आपने ये तीन बातें पेश की थी, है ना, करबला यानी जंग से पहले दो तीन दिन पहले, है ना, इमाम हुसैन और ने एक दिन में अमर इब्ने साद से कहा कि उससे कहो मैं मुलाकात करना चाहता हूँ। अब ये रात में मीटिंग हुई है दोनों की, हज़रत इमाम हुसैन और अमर इब्ने साद की, और दोनों ने मीटिंग करके इमाम हुसैन ने कहा कि भाई ये तीन बातें मैं पेश करता हूँ, या तो मुझे वापस मक्का जाने दो, छोड़ो मामला ख़त्म, कुछ भी नहीं, मैं चला मक्का वापस, जहाँ से आया वहाँ वापस चला जाऊँ, अगर तुमको ख़तरा है कि मैं मक्का जाऊँगा लश्कर तैयार करूँगा हमला करूँगा, अगर ख़तरा है तो किसी और तरफ जाने दो, किसी सरहदी इलाके में चला जाता हूँ, वहाँ अपनी सारी ज़िंदगी गुजार दूँगा किसी सरहद के इलाके में, कोई टेंशन नहीं। अगर ये भी मंजूर नहीं है तो फिर एक काम करते हैं, तुम डायरेक्ट मुझे यज़ीद के पास ले चलो दमिश्क, मैं यज़ीद से मामला तय कर लूँगा, जो भी बात है वो यज़ीद से कर लूँगा। तो इन्होंने यानी अमर इब्ने साद तो बड़ा खुश हो गया, हाँ यानी ये तो बंदा बड़ा यानी कि सुलह करने पर राजी है, इमाम हुसैन को तो जंग करनी नहीं है, ये बहुत खुश हुआ कि चलो जंग ख़त्म, जंग होने का इम्कान नहीं है। तो इसने ख़त लिखा उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद को, और उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने जब ये बात पढ़ी ना, तो उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने भी कहा यार ठीक बात तो ठीक है, चलो मंजूर कर लेते हैं। उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने कहा बात ठीक है मंजूर करते हैं, और ये यानी कि जिसने ख़त लिखा यानी अमर इब्ने साद के बारे में उसने कहा, ये जिसने ख़त लिखा है वो अपनी कौम की भलाई चाहता है, वो जंग नहीं चाहता, अपनी कौम की भलाई चाहता है, तो भाई तीनों बातों में से कोई एक बात मंजूर कर लेते हैं, मैंने मंजूर किया। तो शिमर दिल जोशन बैठा हुआ था, बड़ा बदबخت बंदा है, उसने कहा ऐ उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद, अगर तूने हुसैन की ये तीनों बात में से कोई भी एक बात मंजूर की तो गोया तू हुसैन के सामने झुक गया, हाँ तू हार गया, तू झुक गया, है ना, तुझे उसकी उनकी कोई बात नहीं माननी सिवाय एक बात के, उनसे कहो कि या तो यज़ीद की बैत करो या तो जंग के लिए तैयार हो जाओ। तो उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद, अरे हाँ यार तेरी बात तो सही है, मैं तो यानी कि कुछ और ही बात, ये अमर इब्ने साद ने मुझे मेरे जहन को कहीं और डाल दिया था, नहीं तेरी बात सही है, या तो वो यज़ीद की बैत करे या तो फिर जंग के लिए तैयार हो। बहरहाल तो इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने फिर दोबारा ये तीन बातें पेश की, किसी का कोई जवाब नहीं आया, नहीं एक ही बात वहां से जाना एक ही बात, अमर इब्ने साद ने कहा एक ही बात, या तो बैत करो या फिर जंग के लिए तैयार। अब इमाम हुसैन ने अपनी तारीफ में तकरीर की, ऐ कूफियों जान तो मैं कौन हूँ, मुझे पहचानते हो कि नहीं पहचानते, हाँ मैं अल्लाह के रसूल का बेटा, इब्ने रसूलुल्लाह सरकार ने आपका बेटा फरमाया, मैं नवासे रसूल अली व फातिमा की औलाद, है ना, अली का लख्ते जिगर फातिमा का नूर नजर, और अल्लाह के रसूल ने मेरे बारे में फरमाया, मेरे और मेरे भाई के बारे में फरमाया कि जन्नती जवानों के सरदार,
मेरे और मेरे भाई के बारे में फरमाया ये जन्नती जवानों के सरदार है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे और मेरे भाई हसन से मोहब्बत फरमाया करते थे और हमारे लिए दुआ फरमाई, ए अल्लाह जो इन दोनों से मोहब्बत करे ए अल्लाह तू भी उनसे मोहब्बत फरमा। और एक रिवायत में ये अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि ए अल्लाह मैं इन दोनों से मोहब्बत करता हूँ, तू भी इन दोनों से मोहब्बत फरमा और जो इन दो से मोहब्बत करे ए अल्लाह तू उन दोनों उन सब से मोहब्बत फरमा। तू और सरकार ने फरमाया, इमाम हुसैन फरमाते और मेरे नाना ने फरमाया कि जो हसनैन से दुश्मनी रखे बुग्ज रखे उसने मुझसे बुग्ज किया, उसने मुझे असीयत दी, जो हसनैन को असीयत दे उसने मुझे असीयत दी और जिसने मुझे असीयत दी तकलीफ दी उसने अल्लाह को तकलीफ दी। तो क्या तुम अब भी जंग करोगे अपने ना, यानी कि तुम जानते हो कि तुम्हारे नबी का मैं नवासा, तो अपने नबी के नवासे से जंग करोगे। बहरहाल आपने समझाने की कोशिश की, हुज्जत तमाम कर दी। ये समझा क्यों रहे? आखिरत में कयामत में ये बहाने ना मारे, या अल्लाह या रसूल अल्लाह हमको तो पता ही नहीं था कि आपका नवासा है, हमें पता ही नहीं था, अगर हमें पता होता तो हम तो जंग करते ही नहीं, हमें तो पता ही नहीं था कि यानी बात ये है वो सुलह चाहते हैं या जंग। कहते हैं कि मैंने अपनी फजीलतें अपना तारुफ सब कुछ पेश कर दिया, आखिरत में कयामत में रब के सामने जब रब सवाल करेगा ना तब तुम्हारे पास कोई उज्र और कोई बहाना बाकी नहीं रहेगा, इसलिए कि मैंने हुज्जत तमाम कर दी। तो बहरहाल अब ये जो है आप लौटे, ये जंग की तकरीर यानी इमाम हुसैन की ये तकरीर सुनकर यजीदी लश्कर इतने संग दिल ऐसे पत्थर दिल थे किसी पर कोई फर्क नहीं पड़ा सिवाय एक बंदे के, और वो थे हूर इब्ने यज़ीद तमीमी। हूर इब्ने यज़ीद तमीमी वो कांप रहे हैं अपने घोड़े पर बैठा कांप रहा बंदा, और ये वो है कि जिन्होंने इमाम हुसैन को सबसे पहले मैदान कर्बला में रोका है, आप आगे जा नहीं सकते, आपको यहीं रुकना पड़ेगा। ये हूर इब्ने यज़ीद तमीमी बंदा कांप रहा है, उसी के कबीले का एक बंदा था औस इब्ने मुहाजिर, उसने देखा उसने कहा कि ऐ हूर मैं देख रहा हूँ कि तेरा रंग बदला हुआ है, पसीने छूटे हुए हैं और तू कांप रहा है, डर यानी डर के मारे कांप रहा है। हालांकि कभी भी किसी ने मुझसे पूछा था कि बताओ कूफा में सबसे बहादुर कौन, तो मैं एक ही नाम लेता था हूर इब्ने यज़ीद तमीमी सबसे बहादुर है, लेकिन आज देख रहा हूँ कि तेरी हालत पतली हो गई है, तेरी हालत ख़राब है, आखिर वजह क्या? तो हूर ने कहा एक तरफ जन्नत है, आज मैं दो राहे पर खड़ा हूँ, दो रास्ते मेरे सामने हैं, एक तरफ जन्नत है एक तरफ जहन्नम है, मैं सोच रहा हूँ कि कहाँ जाऊँ, लेकिन अल्लाह की कसम सुन अल्लाह की कसम मैं जन्नत नहीं छोड़ने वाला। और फिर घोड़ा दौड़ाते हुए आप जो है खैमे हुसैन की तरफ दौड़े, घोड़ा दौड़ा है इमाम हुसैन की बारगाह में हाजिर, ऐ इमाम अली मकाम मैं आपका वो सबसे बड़ा गुनहगार हूँ जिसने आपको यहाँ रुकने पर मजबूर किया, अब मुझे नदामत है अपने आप के यानी अपने काम पर शर्मिंदगी है, क्या मेरी तौबा कबूल होगी? अरे इमाम अली मकाम इमाम हुसैन फरमाते बिल्कुल बिल्कुल तौबा कबूल होगी। ऐ हूर तू यानी हूर का माना होता है आसार, हज़रत इमाम हुसैन फरमाते हैं कि जैसे यानी कि तू दुनिया और आखिरत दोनों में आसाद, दोनों में हूर है यानी कि दुनिया में भी आसाद है, किसी का गुलाम नहीं है, किसी का गुलाम नहीं है, कहते ऐसे ही तू आखिरत में जहन्नम से आसाद है। अब इमाम हुसैन की बारगाह में इमाम हुसैन ने कहा घोड़े से उतर जाओ, आ जाओ घोड़े से उतर जाओ। हज़रत हूर कहते हैं ऐ इमाम अली मकाम अब तो मेरी लाश ही घोड़े से उतरेगी, जब तक मैं आप पर अपनी जान कुर्बान न कर दूं मैं घोड़े से नहीं उतरूंगा। इमाम हुसैन ने फरमाया ठीक है तुम्हारी जैसी मर्जी। अब जंग शुरू हो रही है, यजीदियों की तरफ से दो लोग निकल कर आए, एक था है ना यसार और एक था सालिम, यसार और सालिम दोनों निकल कर आए, उन्होंने कहा भाई आओ मुकाबले के लिए कोई है हमसे मुकाबला करें। तो अब इधर से जो है हज़रत हबीब इब्ने मुज़ाहिर और हज़रत इब्ने हुज़ैर ये दोनों निकले, और जब ये दोनों निकले इमाम अली मकाम से इजाज़त चाहे हम दोनों जाएं, इमाम हुसैन ने कहा नहीं तुम दोनों मत जाओ रुको ठहरो। तो एक और शख्स आए हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने नुमैर कलबी, कबीले कल्ब से ताल्लुक रखते थे, तो हम अब्दुल्लाह इब्ने नुमैर कलबी आए इजाज़त चाहिए मैं जाऊँ। आपने इमाम हुसैन ने देखा बिल्कुल यानी कि जवान और बिल्कुल ताकतवर बहादुर नौजवान है, आपने कहा ठीक है आप जा सकते हो अगर आप जाना चाहो। अब ये बड़े दो के मुकाबले में ये अब्दुल्लाह इब्ने नुमैर कलबी तनहा गए, और जाने के बाद जो है यसार थोड़ा आगे था सालिम थोड़ा पीछे से था, आप गए
और उन दोनों ने कहा ए तू कौन है, हम तुझे नहीं पहचानते, कोई हमारी टक्कर का भेज हमारे मुकाबले का है ना, तू तो हमें हम तुझे पहचानते नहीं। उसने कहा तुम नहीं पहचानते लेकिन सुनो, मैं बनू कल्ब से ताल्लुक रखता हूँ और मैं वो हूँ कि जब हम मैदान में निकलते हैं तो अच्छे अच्छों की आदत खराब हो जाती है। हाँ, हमारा तारुफ जो है ना नाम से नहीं काम से है, हमारी तलवारें हमारा नाम बताती कि हम कौन हैं। कहते एक वार किया यसार को कत्ल कर दिया, जब इस पर वार किया उसे कत्ल किया तो सालिम ने बढ़कर हमला किया तो आपके हाथ से रोका तो आपकी उंगलियां कट गई, उंगलियां कट गई। इधर आपकी बीवी बड़े जोश में है ना, उसे जोश आ गया आपकी बीवी को कि मेरे शौहर ने यानी कि बड़े जोरदार अंदाज में बहादुरी के तरीके से जो है या एक को कत्ल किया, दूसरे का वारों का उंगलियां कट गई और फिर उसे भी कत्ल कर दिया, सालिम को भी कत्ल कर दिया। अब जब कत्ल कर दिया इनकी बीवी जो है उनको भी जोश आया, उन्होंने खैमे की एक जो है लकड़ी जो होती है जिसे कहते हैं क्या बांस, तो खैमे का एक बांस खींचा और खींच कर दौड़ी, दौड़ते हुए गई मैदान जंग में, ऐ शौहर आगे बढ़ो मैं भी तुम्हारे साथ हूँ, आगे बढ़ो मैं भी तुम्हारे साथ हूँ। अब इन्होंने देखा पलट करके बीवी दौड़ती हुई आ रही है, मैं भी जंग में आपके साथ हूँ। वो पलटे वापस आए, कहा कि अभी तू चली जा, आपने उन्हें वापस भेजा कि तू चली जा खेमे में जा, ना तेरा काम नहीं, कहा नहीं अब तो आपके साथ मैं भी शहीद हो जाऊंगी, हम दोनों एक साथ शहीद होंगे। ये औरत का जज्बा, उनकी बीवी का जज्बा, उन्होंने कहा नहीं नहीं वापस जा, कहा नहीं मैं भी आपके साथ चलूंगी और हम दोनों मिलकर जंग करते हैं, दोनों एक साथ शहीद होंगे। तो इमाम हुसैन ने फरमाया खातून वापस आ जाओ खेमे में, इसलिए कि औरतों पर जिहाद फर्ज नहीं है, औरतों पर जिहाद नहीं, वापस आ जाओ। कहते कि जब इमाम हुसैन ने फरमाया तो अब ये जो है धीरे से वापस आ गई, लेकिन जोश वो बताया था ए शौहर तुम्हारे साथ साथ मैं भी जंग करने के लिए तैयार, तुम तलवार से लड़ो मैं बांस ही से लड़ूंगी, हाँ बांस से मुकाबला करूंगी, ये जज्बा उस औरत में। बहरहाल वो वापस आ गई, फिर इन्होंने जो है जंग की, ये शहीद हुए। उनके बाद जो है यके बाद दीगरे इमाम हुसैन के सारे रफका आते गए, हज़रत ज़ुहैर इब्ने क़िन, हज़रत मुस्लिम इब्ने औसजा असदी, इसी तरह से हज़रत क्या नाम इसका अब्दुल इब्ने मुती रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और दीगर बहुत से रफका थे जो एक के बाद एक आते गए, जंग करते गए और शहीद होते गए। अब ये तो सारे बहादुर थे, ये सारे कैसे थे बहादुर थे, जो यानी ताकतवर बहादुर, यानी सोचो उन्होंने तो घमसान की लड़ाई लड़ी और कईयों को कत्ल किया यजीदियों को और फिर आखिरकार और जब भी एक एक की लड़ाई हुई इन्होंने उन्हें मार गिराया, फिर जब यानी कि हमला किया है सब मिलकर लड़ते रहे तलवारों नेजों से तो लाशों के अंबार लगाए और जब तीरों की बारिश हुई तो जख्मी होकर गिरे और इस तरह एक एक करके शहीद होते गए। बहरहाल अब ये सारे के सारे जो है ना ये तो बहादुर थे, अब जब सारे रफका शहीद हो गए, सारे रफका शहीद हो गए तो उसके बाद अब जो है ना अहले बैत की बारी आई। और जब तक इमाम हुसैन के जो साथी थे घर वालों को छोड़कर जब तक वो थे, इमाम हुसैन का एक भी घर वाला निकला नहीं और निकलने की ज़रूरत नहीं पड़ी, किसी ने निकलने नहीं दिया, हम हैं तब तक आपके घर वाले नहीं निकलेंगे, हम हैं। हाँ, तो जब तक वो थे रफका अहले बैत को खरोंच तक नहीं आई और निकलने की ज़रूरत नहीं, लेकिन जब वो सब शहीद हो गए तो अब अहले बैत में से जो पहले निकले वो अब्दुल्लाह इब्ने मुस्लिम, मैंने बताया था अब्दुल्लाह इब्ने मुस्लिम इब्ने अकील, हज़रत मुस्लिम इब्ने अकील के बेटे है ना अब्दुल्ला, वो निकल कर आए हैं। इमाम हुसैन से कहते हैं इमाम आली मकाम मुझे इजाज़त दीजिए मैं जाता हूँ, ये 14 साल की उम्र है, 14 साल के हैं। अब सोचे वो बहादुरों ने कैसी जंग की होगी, ये 14 साल का नौजवान है ना, ये हमारे यानी बच्चे हैं 14 साल के होंगे बल्कि ज़्यादा के होंगे, हाँ 14 साल या 12-13 साल, 14 साल की उम्र है अब्दुल्ला इब्ने मुस्लिम इब्ने अकील की, वो इजाज़त चाहते हैं। हज़रत इमाम हुसैन फरमाते हैं ए बेटा तू मत जा, तुझे जाने की ज़रूरत नहीं है, तेरे वालिद पहले ही शहीद हो चुके हैं, कूफा में पहले ही शहीद हुए तो तुम्हें जाने की ज़रूरत नहीं। क्या कह नहीं अब वालिद के बाद ज़िंदगी में कोई मज़ा नहीं है और मैं चाहता हूँ कि मैं हूँ तब तक, हाँ मैं अपनी जान आप पर कुर्बान करता हूँ जब तक मैं हूँ आप पर कोई आँच ना आए, आप मुझे इजाज़त दीजिए। आपने इजाज़त दी है, गले लगाया, इजाज़त दी, आप गए हैं। कहते हैं ये अब्दुल्लाह इब्ने मुस्लिम इब्ने अकील 14 साल के नौजवान, इन्होंने यजीदियों के छक्के छोड़ा दिए, 98 यजीदियों को कत्ल किया, 98 यजीदियों को कत्ल किया, जब ये 98 कर सकते ना तो अली अकबर ने कितने किए होंगे,
अरे कासिम ने कितने किए होंगे, आपके रुफका जुहैर इब्ने किन, अब्दुल्लाह इब्ने मुती और ये सारे जो थे हूर इब्ने असीद तमीमी, इन्होंने कितनों को कत्ल किया होगा, यानी एक अंदाज़ा इससे लगाए। बहरहाल अब ये जो है गए 98 को यानी कत्ल किया है बाकायदा और फिर उसके बाद शहीद हुए। अब आप इन सवाल हो सकता है किसी के जहन में, ये गिना किसने 98 गिने किसने, ये यजीदियों ही ने गिने हैं हमें गिनने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, ये गिनने वाले लोग कौन हैं, ये यजीदी हैं जिन्होंने बाद में लोगों में जब यानी जंग करबला ख़त्म हो गई दोपहर के बाद, रात नहीं हुई है शाम ही, हाँ दोपहर के बाद तो ख़त्म हो गई, तो यजीदियों ही ने ये सब बयान किया क्या क्या हुआ। तो कहते यजीदियों ही ने गिने कि हमारे 98 लोग कत्ल हुए उसके बाद वो शहीद हुए हैं, हाँ ये उन्होंने गिना। और उसके बाद अब जो है अब्दुल्लाह इब्ने मुस्लिम के बाद हज़रत मुस्लिम इब्न अकील के भाई वगैरह आए हैं वो शहीद हुए, हज़रत अली की औलादें, चार औलादें मैदान करबला में थी उनमें से तीन शहीद हुए और एक अब्बास रमबरदार बाद में जाकर शहीद हुए, तो ये तीनों के तीन जो है ना वो शहीद कर दिए गए, पहले ये आए हैं और उसके बाद ये शहीद हुए। उसके बाद हज़रत कासिम इमाम हसन के बेटे हैं वो आए, और अब ये भी देखें हज़रत कासिम आए और बिल्कुल यानी कि सादा से लिबास में सफ़ेद कफनी पहनी हुई थी, कोई ज़रा कुछ नहीं, कोई लोहे का टोपी नहीं, लोहे की ज़रा नहीं, कुछ नहीं, ऐसे सादे लिबास में निकल कर आए हैं। तो अब यजीदियों ने बाद में बयान किया कि जब वो निकल कर मैदान में आए ना तो ऐसा लग रहा था जैसे चांद निकल आया, ऐसा लग रहा था बिल्कुल खूबसूरत, अल्लाह के रसूल के मुशाबे थे, तो कहते हैं ऐसा लग रहा था जैसे चांद निकल आया। और इन्होंने मुकाबले के लिए बुलाया है ना, तो अजरक मैंने के जुमा में बयान किया, अजरक पहलवान उससे अमर इब्ने साद ने कहा तू जा, उसने कहा मैं मेरी तौहीन होगी अगर इसके मुकाबले के लिए जाऊँ, हाँ मेरी औलादें काफ़ी है। तो एक एक करके चारों बेटों को भेजा, चारों बेटे कत्ल हुए, फिर अजरक खुद जो है हाथी की तरह चिंगारता हुआ गया, और फिर हज़रत कासिम ने उसे भी कत्ल कर दिया है ना एक हीले से, कहा कि बड़ा बहादुर, तेरी बहादुरी के बड़े चर्चे, लेकिन घोड़े की जीन बांधते नहीं आती, देख कैसी बांधी है खुली हुई है, वो झुका देखने के लिए तो एक वार किया, गर्दन जो है फुटबॉल की तरह लुढ़कती हुई चली गई है ना। हाँ अब जो है हज़रत कासिम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ये पहलवानों को कत्ल किया, अब उसके बाद जो है आपने यानी एक साथ कहिए लोगों ने हमला किया, आप कईयों को कत्ल करते चले गए, लाशों के अंबार लगाए, ढेर लगा दिए, उसके बाद खुद आप भी शहीद हो गए। उनके बाद हज़रत अली अकबर आए, हज़रत अली अकबर ने जाकर पुकारा है कोई, तो कोई आया नहीं, कासिम ने बुलाया तो आए थे लेकिन यहाँ अली अकबर ने बुलाया कोई नहीं आया, भाई ये लगते नौजवान हैं कम उम्र हैं लेकिन ये हमला बड़ा ख़तरनाक करते, तो कोई आया नहीं, तो खुद ही टूट पड़े और जहाँ से गुजरते लाश लाशों के अंबार लगाते चलते है ना, कभी इधर कभी उधर कभी इधर, हर चार जानी पूरे मैदान में दौड़ रहे, थोड़ा दौड़ा रहे और जहाँ से गुजर रहे तलवार उनकी जो है हाँ यजीदियों के सर काटती जा रही है। और फिर आखिरकार जो है आपकी भी शहादत हुई। उसके बाद अब्बास रमबरदार पानी के लिए पहुँचे हैं, अमर इब्ने हज्जाज 500 सिपाहियों के साथ, अमर इब्ने हज्जाज 500 सिपाहियों के साथ ये फुरात पर पहरा दिए हुए था कि कोई पानी ना ले जाए, तो वहाँ उसका पहरा तोड़ते हुए है ना सबको कत्ल करते हुए आप फुरात तक पहुँचे हैं, मशकीज़ा भर भी लिया, लेकिन लौटते हुए फिर आपके दोनों बासु शहीद किए गए, और फिर उसके बाद मशकीज़ा आपने दांत में पकड़ लिया था, दबा लिया था, लेकिन मशकीज़े में तीर लगा, पानी भी बह गया, और फिर उसके बाद आपको भी शहीद कर दिया गया। उसके बाद हज़रत अली असगर को लेकर इमाम अली मकाम इमाम हुसैन आए हैं मैदान में है ना, उनकी बीवी ने कहा कि अब अली असगर को ले जाइए, कम से कम इसको तो एक घूंट पानी पिला दिया जाए है ना, हमें ना दिया जाए। इमाम हुसैन ले गए कि भाई इसे दे दो, इससे तो तुम्हारी कोई दुश्मनी नहीं, दुश्मनी तो मुझसे है, मुझे मत दो लेकिन इसे दे दो। तो अब बहरहाल जो है इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जब उनसे कहा तो एक बंदे ने एक बदबख्त ने तीर चलाया, अली असगर के हलक में लगा और बाजू में इमाम हुसैन के बाजू में यानी पार होता हुआ इमाम हुसैन के बाजू में लगा, इमाम हुसैन ने खींचा, खून का फव्वारा निकला, इमाम हुसैन ने वो खून अपने चुल्लू में लेकर आसमान की तरफ उछाला और अर्ज किया अल्लाह तू हुसैन की इस नन्ही सी कुर्बानी को भी कबूल फरमा। अब वापस पलटे और माँ तो ये समझ रही है कि गए थे तो बच्चा जो है पैर हिला रहा था, प्यास से तड़प रहा था, लेकिन जब वापस पलटे तो बच्चा पुरसुकून था, माँ समझी कि हाँ पानी पिला दिया होगा, लेकिन जब सामने आया तो देखा कि ये भी शहीद हो चुके हैं। अच्छा ये या एक बात मैं आपको बताऊं कि इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है ना ये अल्लाह की रजा पर राजी हैं,
और इम्तिहान में है, मैदान इम्तिहान में है, इसलिए ये कुर्बानियां पेश कर रहे हैं। अच्छा, आपने जंग शुरू होने से पहले जब ये तकरीर फरमाई है आपने इमाम हुसैन ने, जो मैंने बताया ना कि तकरीर फरमाई, तो एक बंदे ने कहा है यानी कि हुसैन, ए हुसैन है ना, तुझे अल्लाह के रसूल के घर से क्या ताल्लुक, यानी तुझे क्या लेना देना। या पहले तो एक बंदे ने ये कहा, देखे एक बंदा जो है उसने कहा तंज में है ना, एक ताना मारते हुए, ए हुसैन तुमने आखिरत की आग से पहले ही अपने खेमों में आग लगा ली, यानी खेमों के पीछे आग जल रही थी, आग लगाई थी इसलिए कि पीछे से कोई औरतों पर हमला ना करे, खेमे पर हमला ना करे। तो एक बंदा कहता है ए हुसैन यानी आखिरत की आग यानी जहन्नम की आग तुम्हें वहाँ जहन्नम में डाला जाएगा, तो आखिरत में जहन्नम की आग से पहले तुमने यहाँ दुनिया ही में अपने लिए आग जला ली। तो इमाम हुसैन ने फरमाया क्या तुझे ये लगता है कि अल्लाह के रसूल के अहले बैत जो हैं वो जहन्नम में जाएंगे, आग में जलेंगे, ए अल्लाह तू इसे दुनिया ही में जला कर मार, दुनिया ही में जला। अब दुआ फरमाई इमाम हुसैन ने, इसका घोड़ा जो है ना उसका पैर एक गड्ढे में गिरा, तो ये घोड़े से गिरा, उसका घोड़ा जो ऐसे झुक गया तो वो गिरा और उसका पैर जो है वो उसके यानी कि जो जीन थी है ना उसमें फंसा, और ये घोड़ा दौड़ा और दौड़ते हुए गया और ये यानी इसका पैर फंसा हुआ है, अब ये दौड़ते हुए गया और इमाम हुसैन के खेमों के पीछे जो खंदक में आग लगी थी वहाँ ले जाकर उसे फेंका आग में, और फिर घोड़ा आ गया, वो वहाँ जलकर राख हो गया। हज़रत इमाम हुसैन की दुआ कबूल हुई। इसी तरह एक ने यानी कि ये कहा ए हुसैन तुम्हें अल्लाह के रसूल के घराने से क्या ताल्लुक है, अले बैसे तुम्हें क्या लेना देना है ना, तुम्हारा क्या ताल्लुक हो, क्या रिश्ता अल्लाह के, इमाम हुसैन ने दुआ फरमाया यानी ये एक लगा यानी कि तुम ये कहते हो कि मुझे क्या नस्बत, मैं नवासा हूँ, मैं अल्लाह के रसूल का नवासा, अल्लाह के रसूल यानी इमाम आली मकाम इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने दुआ फरमाई ए अल्लाह तू इसे जलील और रुस्वा फरमा, इसे जलील और रुस्वा फरमा कर मौत अता फरमा। कहते इसे पाखा ना लगे, टॉयलेट लग गई, अब टॉयलेट लगी ये थोड़ा दूर गया टॉयलेट करने के, लश्कर से थोड़ा दूर गया, मैं आता हूँ थोड़ा। अब ये गया वहाँ जाकर टॉयलेट करने बैठा हुआ था है ना, बिच्छू आकर डंक मारा और ऐसा डंक के वैसे ही बगैर कपड़ों के, अभी टॉयलेट किया हुआ धोया भी नहीं, ऐसे ही दौड़ रहा है, ऐसे ही दौड़ा पूरे मैदान में इधर उधर दौड़ रहा है, बचाओ बचाओ बिच्छू काट लिया बिच्छू काट लिया। कहते ऐसे ही जो है वो बिच्छू के जहर से मर गया, इसी हाल में बगैर कुछ पहने और बगैर धोए इसी हाल में मरा जिल्लत रुस्वाई के साथ। इसी तरह से एक तीसरा बंदा जो उसने एक बात कही थी ए हुसैन देखो दरिया फरात देख रहे हो, दरिया फरात देख रहे हो, यहाँ से हर कोई पी सकता है, मुसलमान काफिर मुशरिक यहूदी नसरानी यहाँ तक के जानवर खिंजीर तक पी सकते हैं, लेकिन ए हुसैन तुम नहीं पी सकते, तुम्हें पानी नहीं मिल सकता। हज़रत इमाम हुसैन ने फरमाया अल्लाहुम्मा अमित हुआ अतशाना, ए अल्लाह तू इसे प्यासा मार। कहते हैं कि अचानक जो है ना इसका घोड़ा बिथका और भागा, अब ये अपने घोड़े को पकड़ने के लिए भागा, उसके पीछे पीछे भाग रहा है, अब भाग रहा है तो घोड़ा दौड़ते जा रहा है, दौड़ ये उसके पीछे पीछे और घोड़ा उसे दौड़ा रहा है। अब फिर हाथ में आया घोड़ा, अब यहाँ उफ गया हाँ उफ रहा है और प्यास लगी, हलक सूख गया दौड़ते दौड़ते घोड़े को पकड़ने में, तो अब पानी पानी प्यास प्यास अलातश पानी पानी, तो कहते हैं अब लोग उससे पानी दे रहे हैं, एक मशकीजा पिया दूसरा बहुत प्यास लगी, कहते पीता जा रहा है पीता जा रहा है लेकिन प्यास बुझी नहीं रही है, कहते पानी पी पी कर मर गया, पानी पी पी कर यानी इतना पानी पिया कि पेट फटा है ना, इतना पानी पिया कि पानी पी पी कर मर गया, उसी तरह प्यास में तड़पता यानी पानी तो बहुत पिया लेकिन प्यास नहीं बुझी और उसी प्यास में वो मर गया। तो इमाम आले मकाम इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और आपके है ना आपकी नस्ल में फजल-ए-गरीब नवाज़ हैं कि जिन्होंने अना सागर को कासे में बुला लिया, कासे में बुला लिया, तो हुसैन तो फजल-ए-गरीब नवाज़ के भी नाना दादा हैं, वो चाहते हाँ तो फिर फरात को अपने कदमों में बुला सकते थे लेकिन नहीं बुलाया, इसलिए कि इम्तिहान की घड़ी है, यहाँ करामतें नहीं दिखानी, और करामत दिखाकर तो सबको हलाक भी कर सकते थे, 22,000 का लश्कर वैसे ही गायब हो जाता, लेकिन करामत नहीं दिखानी थी। हाँ आपने ये भी बता दिया, ये चंद करामतें बताकर ये भी बता दिया अल्लाह की बारगाह में मेरा क्या मकाम मर्तबा है, हाँ मेरी ज़ुबान से निकले तो सब हलाक हो जाए लेकिन मैदान इम्तिहान में हूँ इसलिए मैं जो है मैदान अमल में उतरा हूँ, मैं जंग करूँगा,
और अल्लाह की रजा पर राजी, अल्लाह चाहता है कि मैं अपनी कुर्बानी दूं, अपने घर वालों की कुर्बानी दूं, तो मैं अल्लाह की रजा पर राजी होकर आया। तो इमाम हुसैन ने अपनी जान की और अपने घर वालों की कुर्बानी पेश की, अपने रफ़का की कुर्बानी पेश फरमाई, वरना तो फिर एक दुआ की ज़रूरत थी, एक दुआ होती ये सारे ख़त्म हो जाते, लेकिन ये आपने किया नहीं है। और ये भी अल्लाह के रसूल की सुन्नत है, सगर पर आप मुस्तजाब दावत हो, आप जो दुआ करते हो कबूल हो जाती है, अल्लाह वैसा कर देता है ना। मैंने आपको बताया था नजरान के यहूदी नसरानी जो है सरकार से जो है मुनाजरे के लिए आए थे, एक जुमा में मैंने बयान किया था ना? तो उन्होंने मुनाजरे के लिए आए थे, सरकार ने कुरान की आयत नाजिल हुई, कुल तआलू नदउ अबनाना व अबनाकुम व निसाना व निसाकुम व अनफुसना व अनफुसकुम, महबूब आप फरमा दें आ जाओ, नासिर के लिए क्या मुबाहला कर लें, आ जाओ हम अपने बच्चों को लाते, तुम अपने बच्चों को लाओ, हम अपनी औरतों को लाते, तुम अपनी औरतों को लाओ, और हम खुद भी आते, तुम खुद भी आओ। अब सरकार हसन हुसैन को लेकर निकले और अली व फातिमा को लेकर निकले, और नजरान के नसर आ रहे थे, तो उनका जो बड़ा पादरी था उसने कहा मैं ऐसे चेहरे देख रहा हूँ कि अगर इन्होंने दुआ की और इनके साथ जो इन्होंने उनकी दुआ पर आमीन कहा, अगर ये दुआ कर दें अल्लाह पहाड़ को अपनी जगह से हटा दे, और ये अगर इनकी दुआ पर आमीन कह दें तो अल्लाह पहाड़ को भी अपनी जगह से हटा देगा, ये ऐसे चेहरे हैं, है ना। तो अगर तुमने इनसे मुबाहला किया, और मुबाहला क्या, अल्लाह जो झूठा हो उस पर लानत, उस पर लानत हो, तो कहते हैं कि फिर तुम भी हलाक को बर्बाद हो जाओगे, तुम पर अजाब आ जाएगा, और एक साल में पूरी रुए जमीन से नसरानियत ईसाइयत खत्म हो जाएगी, खबरदार मुबाहला मत करना, मुबाहला मत करना। तो ये वो हैं, ये हुसैन वो हैं कि दुआ करें बड़े मुस्तजाब दावत है, जो दुआ कर दें कबूल हो जाए। अब अगर हुसैन दुआ करते हैं तो 22,000 का लश्कर वैसे ही साफ हो जाना था, लेकिन इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दुआ नहीं फरमाते, हाँ इसलिए कि हुजूर ने भी ये दुआ नहीं फरमाई, मैदान बद्र में दुआ फरमाई ए अल्लाह तमाम काफिर मुशरिकिन को हलाक फरमा, सरकार ने दुआ नहीं की, उहद में दुआ नहीं की, ना गज़वे खंदक में, ना तबूक में, किसी मौके पर सरकार ने ये दुआ नहीं की कि इनको हलाक फरमा दे, हम यहाँ बैठे हुए हैं ए अल्लाह इनको हलाक फरमा दे तो हमको जंग ही ना करनी पड़े, कहते नहीं मैदान अमल में उतरे हैं, अगर सरकार जंग ना करते, इमाम हुसैन जंग ना करते, तो हमें ये जज्बा कहाँ से मिलता कि बातिल के खिलाफ हक की आवाज़ बुलंद करने के लिए खुद को खड़ा होना पड़ता है। सिर्फ दुआएं काफ़ी नहीं है, सिर्फ दुआ काफ़ी नहीं, हमें मैदान अमल में उतरना पड़ता है। हुजूर भी उतरे हैं, हुसैन भी उतरे हैं, उन्होंने दर्स दिया बातिल के खिलाफ हक की आवाज़ बुलंद करने के लिए हमको मैदान अमल में उतरना पड़ेगा, अपनी जानों के नजराने पेश करने पड़ेंगे। बहरहाल उसके बाद जो है इमाम हुसैन अलाबिदीन इजाज़त चाहते, इमाम हुसैन ने मना कर दिया, बुखार से तप रहे थे, है ना, लेकिन चाहते हैं कि अब्बा जब तक मैं हूँ आप पर आँच भी ना आने पाए, मैं आप पर पहले अपनी जान कुर्बान करूँगा। बल्हा इमाम हुसैन ने समझा बेटा, है ना, मेरी नस्ल अगर तू भी शहीद हो गया तो मेरी नस्ल आगे कैसे बढ़ेगी, हुसैन का ख़ानदान आगे कैसे चलेगा, ऐ अली ये अली औसत है, ए अली तुझे अपने बाप का ख़ानदान आगे बढ़ाना है, तो उन्हें फिर लेटा दिया। अब इमाम हुसैन तैयार होकर गए, इमाम हुसैन जाहिर सी बात है उनके ग़ुलामों ने इतनी बहादुरी से जंग की है तो सोचें इमाम हुसैन ने कैसी जंग की होगी, हज़ारों को कत्ल किया, सिर्फ 200-500-200 नहीं, हज़ारों को कत्ल किया। हाल ये था कि पूरे मैदान में इमाम हुसैन चक्कर लगा रहे थे, जहाँ से गुजरते थे वहाँ लाशों के अंबार लगते थे, लेकिन आखिरकार यानी कि पहले एक एक का मुकाबला हुआ पहलवानों से, उसमें यानी सबको कत्ल किया, फिर नेज़ों तलवारों से मुकाबले हुए, उसमें भी यानी सब मिलकर हमला करते हैं, लेकिन इमाम हुसैन की तलवार जहाँ से गुजरती है वहाँ सरों के अंबार लगते हैं। आखिर में उन्होंने कहा कि काम ऐसे नहीं चलने वाला, ऐसे काम नहीं चले, अगर ऐसा ही चलता रहा तो ये सारे यजीदी कत्ल हो जाएंगे, हमारी सबकी बीवियाँ बेवा हो जाएगी, सबके बच्चे यतीम हो जाएंगे। हुसैन ये हैदर कर्रार का शेर है, हैदर कर्रार का शेर और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नवासा है, तो यहाँ ज़ुल्फ़िकार हैदरी जो तलवार हाथ में ज़ुल्फ़िकार हैदरी है जहाँ से गुजरती है फिर बैर काम तमाम ही करती है। बहरहाल अब जो है इन्होंने मिलकर तीरों की बारिश की है, तीरों की बारिश, और फिर जब तीरों की बारिश हुई तब इमाम हुसैन के घोड़े
को यानी घोड़ा भी जख्मी हुआ, आपको भी यानी कि आप भी जख्मी हुए, 72 जख्म लगे थे। इस हाल में आपका घोड़ा जो है वो गिरा जख्म खाकर, और आप इमाम हुसैन भी नीचे तशरीफ लाए और घोड़े से टेक लगाकर ऐसे बैठे, जख्म लगे हुए हैं पूरे जिस्म पर, तलवारों नेजों और तीरों के जख्म हैं। आपने जो है उस वक्त अब ख्याल किया कि भाई ये अब आखिरी वक्त, तो आखिरी वक्त से पहले नमाज अदा कर लेनी चाहिए, अभी जोर का वक्त है, नमाज बाकी है। इमाम हुसैन को उस आलम में भी अपनी नमाज का ख्याल है, जुमा का दिन है 10 मुहर्रम को, जुमा का दिन, और जुमा की नमाज तो नहीं पढ़ सके लेकिन जोहर मुसाफिर है, जोहर पढ़नी बाकी है, आप नमाज के लिए खड़े हुए। एक रिवायत में यह है कि आप जब जख्मी हुए तो सजदे में गए, रब का सजदा अदा किया और आपको शहीद कर दिया गया, और बाज़ रिवायतों में आता है कि आपने बाकायदा जोहर की नमाज के लिए आप खड़े हुए, उस हाल में भी आपको ख्याल तैमुम किया है, रेत पर तैमुम किया, और तैमुम करके पानी तो है नहीं कि वजू करें, तैमुम किया और तैमुम करके आप खड़े हो गए, अल्लाह अकबर कहते हुए खड़े हो गए नमाज के लिए कि अब आखिरी बार रब की इबादत कर लूँ, नमाज अदा कर लूँ। अब ये इमाम हुसैन के चाहने वालों को इमाम हुसैन के इस अमल पर, इस अमल से सोचना चाहिए कि हम कहाँ, हम तो ऐशो आराम में हैं, घर में आराम से ज़िंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन फिर भी हमें नमाजों की तौफीक नहीं होती है। वो हुसैन थे जो मैदान कर्बला में जख्म खाकर भी नमाज का ख्याल फरमाते हैं, अल्लाह की इबादत का ख्याल फरमाते हैं। आप नमाज के लिए खड़े हुए और जब सजदे में गए, अच्छा ये नमाज पढ़े, यजीदी घेर कर खड़े हुए, यजीदी घेर कर खड़े हैं, और फिर उस आलम में जब आप सजदे में गए तो एक शिमर ने कहा, खौली ने कहा, भाई इस ये मौका अच्छा है, शिमर ने कहा ये मौका अच्छा है ना, अभी इनको कत्ल कर दो, अगर अभी कत्ल नहीं किया तो ये फिर नमाज से फारिग होंगे ना, फिर हमारी हालत ख़राब हो जाएगी, फिर ये हम पर हमलावर हो जाएंगे, और तब तक तो थोड़ा सा है ना सांस लेने का भी मौका मिल गया, नमाज पढ़ने के वक्त तक में थोड़ा सांस भी सुकून मिल गया, तो फिर ये हमला करेंगे। क्या अच्छा मौका है, आप सजदे में थे और आप पर वार किया, आपको शहीद कर दिया गया, और खौली के यजीद वो था जिसने आगे बढ़कर इमाम हुसैन की गर्दन को आपके जिस्म से अलग किया है ना, तो इमाम उसके बाद जो है आपकी और आपके रुफका की लाशों पर घोड़े दौड़ाए गए, घोड़े दौड़ाए गए, इन पर नमाज जनाजा या दफन भी इन्होंने नहीं किया। अमर इब्ने साद ने जो है सरों को तो कूफा फेंक दिया, खुद पूरा दिन रुका, और रुक कर जो उसने अपने मक्तूलीन की नमाज जनाजा पढ़ी, उन्हें दफनाया। फिर दूसरे दिन जो है करीब का गाँव था गावरिया, वहाँ से कबीले बनू असद के लोग आए, आकर उन्होंने इमाम हुसैन और आपके दिगर शहदा की जो है लाशों पर नमाज जनाजा पढ़ी, उन्हें दफन किया, और इस तरह से इमाम आले मकाम इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने है ना अपने यानी अपने आप को कुर्बान कर दिया शरीयत इस्लामिया की हिफाजत के लिए, शरीयत इस्लामिया की हिफाजत के लिए, शरीयत बचाने के लिए, अल्लाह के रसूल के अहकाम की पैरवी करने के लिए। हाँ, वरना अगर हाथ दे देते, झूठ मूठी से ही अगर हाथ दे देते जान बच जाती, लेकिन शरीयत मुस्तफ़ा हमेशा के लिए पामाल हो जाती, फिर लोग शराब भी पीते, जुआ भी खेलते, नाच गाना भी करते और नमाजें भी पढ़ाते, और वो जो है यानी कि हाकिम भी बनते, लोगों पर जो है हुक्म भी चलाते, और पीरी मुरीदी भी करते, मुरीद बन जाओ, अगरचे मैं शराब पीता हूँ, गांजा फूंकता हूँ, कोई बात नहीं, लेकिन मैं पीर हूँ, मैं अल्लाह का वली हूँ, क्यों, इसलिए कि यजीद भी तो यही काम करता था, हुसैन ने उनके हाथ में हाथ दिया था, इसलिए जो है ये किसी शायर ने कहा, लोग कहते हैं ख्वाजा गरीब नवाज के अशार हैं, वल्लाह आलम, पता नहीं ख्वाजा गरीब नवाज के हैं या किसी और के, बहरहाल बड़े प्यारे अशार हैं, शाह अस्त हुसैन बादशाह अस्त हुसैन, शाह भी हुसैन बादशाह भी हुसैन है, दीन अस्त हुसैन दीन पनाह अस्त हुसैन, दीन भी हुसैन और दीन को पनाह देने वाले भी हुसैन, सरदाद सरदाद सर दे दिया सरदाद न दाद दस्त दर दस्त यजीद हक्का के बिना ला इलाहा इल्लल्लाह हुसैन, कत्ल हुसैन असल में मर गए यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद, जब भी इस्लाम पर ऐसा मौका आया अल्लाह ने कोई ना कोई ऐसा पैदा फरमाया जिसने अपनी कुर्बानी देकर इस्लाम को नई जिंदगी अता फरमाई है, ये हुसैन आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हमें ये जज्बा दिया बातिल के खिलाफ हक की आवाज़ को बुलंद करने का। अल्लाह तबारक व तआला हमें इमाम हुसैन के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। वो आखिर दुआ अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।